So we were doing the adaptations in case of elephants. Two chalks. So the adaptations in elephants, we have discussed the two points from the trunk. ठीक है. So the first point that we started with the adaptation in case of elephant is their trunk. Okay, trunk में ही हमने तीन सब headings लिखने हैं. Okay, trunk में सबसे पहले trunk is strong sense of smell. Elephants, they are having the strong sense of smells because their trunk is actually an elongated nose. So unki jo trunk hai that act as an elongated nose that helps them to smell the things very very easily. Okay, so they are having the strong sense of smell due to their elongated nose. This trunk, it helps them to carry all the heavy things. Okay, right? So this trunk, it helps them to carry the heavy things. Anji, what next? Very good. So it helps them library mein chalks nahi hai. So their trunk, it helps them to suck water. And put the things in their mouth. Right? So these all are the functions of the trunk. So using their trunk, they can smell everything. Okay? Using their trunk, they can carry the heavy things. And they can suck water using their trunk. Okay, so these all are the points for the trunk. Done. Yes, ma'am. Next, trunk ke alawa aur kya hai unke? Large ears hain. They are having large ears. Ab ears hain to ears kisme help karenge unko? To hear, that means it helps them to hear each and every sound. Okay, so due to their large ears, they are having actually the strong hearing power. Haan ji, theek hai. Large ears, they form their hearing powers. Okay, so they are having the strong hearing senses. So that they can sense the noises, little noises of the prey. Okay. Noises of prey and predator. हाँ जी. Strong hearing power में ही बोल रहे हैं हम कि वो minute से minute जो senses हैं, ठीक है? जो आवाजें हैं जो वॉइसेस हैं उनको सुन सकते हैं. ओके, प्रे और प्रीडेटर की. राइट डाउन द थर्ड वन. और क्या है उनके? टस्क. दे आर हैविंग शार्प एंड पॉइंटेड टीथ दैट वी कॉल्ड एज टस्क. So their sharp and pointed teeth, we call them as tusks. And where they use these teeth?
टू टियर द बार्क ऑफ ट्रीज, ट्रीज के जो बार्क्स होते हैं वो उनको टियर करने में हेल्प करते हैं, विच दे समटाइम यूज एज द फूड. ओके, ये जो बार्क ऑफ ट्रीज हैं इनको ये समटाइम्स कैसे यूज करते हैं, एज देयर फूड. ओके, सो दे आर हैविंग शार्प एंड पॉइंटेड टीथ कॉल्ड टस्क दैट आर यूज टू टियर द बार्क ऑफ द ट्रीज. द बार्क ऑफ द ट्रीज दे यूज एज द फूड समटाइम्स. ओके, and tusks they are also used for fighting and protection purposes also. Okay, so ek to ye ho gaya ki jo unko bark jo hai wo unko tear karne mein help karta hai, aur dusra point ye tusk kis mein help karte hain, for protection also. So they can use their tusk for fighting and protection also, ladne mein help karte hain, theek hai, फॉर फाइटिंग एंड प्रोटेक्शन ऑल्सो. तो हमने ट्रंक के तीन यूज पढ़े हैं, टस्क के हमने टू यूज पढ़े हैं, ठीक है, टू टियर द बार्क ऑफ द ट्रीज एंड दे ऑल्सो यूज देम इन द प्रोटेक्शन और द फाइटिंग पर्पसेस के लिए. ओके, एंड लार्ज ईयर्स के भी हमने दो पॉइंट्स पढ़ने हैं. एक तो हमने स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ स्मेल कर लिया, एंड दूसरा क्या है, यू कैन सी द एलिफेंट दे आर हैविंग वेरी वेरी लार्ज ईयर्स. ओके, so when in the summer seasons or when in the hot climatic conditions, तो वो क्या कर लेते हैं, they use them as a flap, ठीक है, flap की तरह उसको use करते हैं आगे पीछे, जिससे वो अपनी body को क्या कर सकते हैं, coil कर सकते हैं. Okay, so their flap like airs they help their body to remain cold in the hot climatic conditions. हाँ जी, ears के अंदर आपने point जो है वो add करना. So you can write down for the ears. When the temperature it rises, the elephant flap their ears. ठीक है, फ्लैप करते हैं उसको आगे पीछे, मूव करते हैं देयर ईयर्स, एंड यूज देम एज फैंस टू कूल देमसेल्व्स, टू कूल देमसेल्व्स. ओके, इज दैट क्लियर? हाँ जी चितेश, स्टैंड अप, बुक बंद कर, कॉपी बंद करो, टस्क के यूजेस बताओ. इट हेल्प्स टू फाइट एंड प्रोटेक्ट इटसेल्फ, और सो इट आल्सो यूज्ड एज टू टियर द बार्क ऑफ द ट्रीज. And bark of the trees they use sometimes as the food. Sit down. Last X. Uses of trunk. Suck water. Okay. So they are having strong sense of smell due to their trunk that is actually an elongated nose. Yes. Next point. It helps them to carry and hold the heavy things. Sit down. हाँ जी, stand up Adgun. Function of ears. Sorry. Okay, so little noises he can sense with the help of its big ears. हाँ जी, चहक,
वेरी गुड. सो लार्ज ईयर्स, सो दे फ्लैप देयर ईयर्स, ठीक है, इन ऑर्डर टू कीप देयर बॉडी कूल. ठीक है, ट्रंक के तीन यूजेस हैं, टस्क के दो यूजेस हैं, ईयर्स के दो यूजेस हैं. 3, 2, 5, 5, 2, 7. 7 पॉइंट्स कर लिए हमने एलिफेंट्स के. ठीक है, अब नेक्स्ट लिखिए अडेप्टेशन इन केस ऑफ कैमल. अडेप्टेशन इन केस ऑफ कैमल, और ये आप छोटी क्लासेस में पढ़ के आए हो. सो यू विल बी टेलिंग मी. आई एम नॉट गोइंग टू टेल यू, यू विल बी टेलिंग मी नाउ. ओके, जस्ट रेज योर हैंड्स. हाँ जी, यहां से बेटा, यू कैन लोअर योर मास्क. थिन स्किन किसके लिए यूज होगी वो? लास्ट डेक्स. फीट, फीट. हाँ तो फीट किसमें हेल्प करेंगे? बैठो. सबसे पहले जस्ट टेल मी हाउ द टेम्परेचर इज देयर वेयर द कैमल्स दे लिव. कैसा टेम्परेचर होता है? यू कैन सी हॉट एंड ह्यूमिड टेम्परेचर होता है. नॉर्मली डेजर्ट एरिया में जो कैमल्स हैं, दे आर फाउंड इन द डेजर्ट एरिया वेयर देयर इज वेरी वेरी मच हीट प्रोड्यूस्ड. ओके, अब हाँ जी हरमीत, फर्स्ट पॉइंट. आई लैशेस. ओके, दे आर हैविंग लॉन्ग आई लैशेस. आई लैशेस किस में हेल्प करेंगी? लॉन्ग आई लैशेस दैट प्रोटेक्ट देम फ्रॉम बैठिए बेटा स्ट्रॉन्ग डस्ट एंड सैंड. ठीक है, सैंड से बचाएगी उनको. और हाँ जी, दे आर हैविंग लार्ज हम्प. देखा है आपने कैमल की हम्प? कैमल की हम्प लार्ज होती है, बड़ी होती है. ठीक है, क्या हम्प का यूज है? टू स्टोर फूड एंड टू स्टोर वॉटर. सो दैट्स व्हाई दे कैन सर्वाइव इन द डेजर्ट फॉर लॉन्ग. यहाँ पर आपने ये पॉइंट ऐड कर लेना है. बिकॉज दे आर हैविंग लार्ज हम्प टू स्टोर इनफ अमाउंट ऑफ फूड एंड वॉटर, सो दैट्स व्हाई दे कैन सर्वाइव फॉर लॉन्ग टाइम विदाउट एनी फूड इन द डेजर्ट. वो हम नेक्स्ट पॉइंट में लिख सकते हैं. दे कैन स्टोर इनफ अमाउंट ऑफ. हाँ जी आदगुन. सो दे कैन लिव विदाउट वाटर फॉर मेनी डेज. दिस इज द नेक्स्ट अडैप्टेशन. हाँ जी, व्हाट नेक्स्ट? ओके, सो दे आर हैविंग लार्ज फीट. लार्ज एंड वाइड फीट होते हैं उनके. लार्ज एंड वाइड फीट सो दैट they can move easily on sand. हाँ जी, next point बेटा, who will tell? बोलो. camels बहुत बड़े होते हैं, वो कहाँ भागेंगे camouflaging के लिए? कार्तिक, last. They have mask. नीचे करके बोलो थोड़ा.
दे हैव लॉन्ग लेग्स, फीट नहीं कहेंगे हम, फीट तो नीचे ही होंगे, ठीक है. दे हैव लॉन्ग लेग्स, लेग्स लंबी होती हैं उनकी. लंबी होने का क्या यूज है बेटा? That protect them the heat. Okay. जो sand की heat है उनकी body को बचाती है उससे. Okay. So long legs to protect them from the heat of the sand. To protect their body. Okay. हाँ जी बोलो बेटा. तो यहाँ पर आपने लिखा है दैट दे कैन लिव विदाउट वाटर, ठीक है, यानी कि वो वाटर जो है वो ज्यादा अमाउंट तक स्टोर कर सकते हैं. हाँ जी, व्हाट पॉइंट यू सेड बेटा? दे स्वेट लेस आल्सो एंड दे एक्सक्रीट आल्सो वेरी लेस, ठीक है. हाँ, जहां पर आपने वो लिखा था ना स्टोर फूड वाला, वहीं पे आप वो पॉइंट मेंशन कर सकते हैं. हाँ जी बोलिए बेटा जैस्मिन. ओके, सो दे कैन क्लोज योर देयर नॉस्ट्रिल्स इन केस ऑफ स्टॉर्म्स, ठीक है. यू कैन राइट डाउन नॉस्ट्रिल्स वाला पॉइंट लिख सकते हो. दे कैन क्लोज देयर नॉस्ट्रिल्स फॉर लॉन्गर टाइम. To protect themselves from sand. Hanji, what next? Thick? Lips ka kya disadvantage? दे हैव ब्रॉड फीट लिख लो, पैडेड नहीं लिखना हमने. दे हैव ब्रॉड फीट. जहां पर आपने वाटर लिखा ना वहां पर आप यूज कर सकते. हनी एनी एनीथिंग एल्स? सो आई लैशेज हो गया, लॉन्ग लेग्स हो गया डैट, ठीक है, फीट हो गए, स्वेटिंग हो गया, ठीक है, लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर दे स्टोर एंड दे आर हैविंग द लार्ज हम. Okay, so that's it. So these are the adaptations of camels. How many adaptations? 11. So next ek term hai, what are known as nocturnal animals? What are nocturnal animals? Haan ji, Bishop. So the animals that are having their activities at the time of night, यानी कि वो दिन में hide करते हैं और रात में जो है वो बाहर आते हैं. Those are known as nocturnal animals. डेजर्ट एनिमल्स नॉर्मली जो है वो नॉक्टर्नल एनिमल्स की तरह बिहेव करते हैं, दैट शो देयर एक्टिविटीज नॉर्मली एट नाइट्स. ओके, सो यू कैन राइट डाउन हियर कंगारू रैट, पैनिक फॉक्स. हाँ जी, ये इसकी एग्जांपल्स हैं.
kangaroo rats and panic fox. They are the some examples of the desert animals that are actually nocturnal animals that show their physical activities at night. हाँ, क्योंकि हम डेजर्ट्स की बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पर डेजर्ट एनिमल्स स्नेक्स भी लिख सकते हो आप. ऐसे तो बहुत हैं, आउल्स हैं, बैट्स हैं. ठीक है, क्लियर? सो दीज आर द एनिमल्स दैट कम आउट एट नाइट इन सर्च ऑफ देयर फूड. These are the animals that come out at night in search of food, and they are very less active during the daytime. And they are very less active during the daytime. Daytime में ये active नहीं होते हैं. ये active कब होते हैं? रात के time. Clear? Why you not writing, beta? This is not the logic. लिखा हुआ कहाँ लिखा हुआ है? फिर आप यहाँ पे बैठ के क्या कर रहे हो, मुझे समझ नहीं आ रही. नेक्स्ट आर अडैप्टेशंस इन केस ऑफ टोकन बर्ड. अडैप्टेशंस इन केस ऑफ टोकन बर्ड, TOUCAN. Adaptation in case of token bird. सबसे पहले this bird it eats fruit only. Okay, it eats fruit only. Fruit खाता है ये, और it is having very long and colorful beak. ठीक है, so you can write down this point. It has long colorful beak. बेटा अडैप्टेशन ही है ये. इट हैज लॉन्ग कलरफुल बीक. ये अडैप्टेशन का फर्स्ट पॉइंट है. ओके, बीक जो है ये इसकी बहुत ज्यादा कलरफुल होती है और बहुत ज्यादा बड़ी भी है. ओके, दैट मेजर्स मोर देन हाफ ऑफ द वेट ऑफ इट्स बॉडी. ओके, टोकन बर्ड की जो बीक है वो बहुत ज्यादा कलरफुल है. कलरफुल होने के साथ साथ बहुत ज्यादा बड़ी भी है. ओके, सो इट हैज लॉन्ग कलरफुल बीक दैट मेजर्स मोर देन हाफ ऑफ द लेंथ ऑफ इट्स बॉडी. दैट मेजर्स मोर देन हाफ ऑफ द of their body. Okay, is that clear? आगे लिखिए. अब इस बड़ी बीक के क्या यूजेस हैं उनको? यस कार्तिक, प्रे नहीं, वो तो फ्रूट्स खाते हैं. दे ईट फ्रूट्स और फ्रूट्स कहाँ पर ग्रो करते हैं? ट्रीज की ब्रांचेस पे. दैट मींस ये जो इनकी बीक है ये इनको हेल्प करती है टू कैच द फ्रूट्स वेरी वेरी इजीली फ्रॉम द थिन ब्रांचेस आल्सो. जो बहुत बहुत थिन ब्रांचेस होती हैं, ये इनकी बीक लंबी होने के कारण दे कैन इजीली कैच द फ्रूट्स. ओके, सो यू कैन एड ऑन द पॉइंट हियर. नेक्स्ट पॉइंट में भी आप एड कर सकते हो. Their long beak helps them. Their long beak, it helps them to reach the their long beak it helps them to reach the branches
to reach the branches that are too thin to support their weight. ठीक है जी, तो जो इसकी लॉन्ग बीक है ये इसको हेल्प करती है कि ये जो बहुत पतली पतली ब्रांचेस हैं, ठीक है, उनसे भी इजीली जो है वो क्या कर सकता है, फ्रूट कैच कर सकता है। हाँ इजीली लिख लो। हाँ जी बोलिए बेटा। दे ऐसे नहीं आएगा, दे नॉर्मली आगे लिखिए। हाँ जी नेक्स्ट पॉइंट, दे स्पेंड मोस्ट ऑफ द टाइम इन द होल्स ऑफ ट्रीज, छुपे रहते हैं ये, ठीक है, प्रेडेटर से छुपे रहते हैं। दे स्पेंड मोस्ट ऑफ देयर टाइम इन द होल्स, नॉर्मली लिख लो, दे नॉर्मली स्पेंड मोस्ट ऑफ देयर टाइम इन द होल्स ऑफ द ट्रीज, राइट। तो प्रेडेटर से ये छुप के रहते हैं ट्रीज के होल्स के अंदर। दे नॉर्मली स्पेंड मोस्ट ऑफ देयर टाइम इन द होल्स ऑफ द ट्रीज। हाँ जी, द लास्ट पॉइंट, द लास्ट पॉइंट इज दे कैन चेंज देयर कलर। दे कैन चेंज देयर कलर, दैट मीन्स दे कैन शो विच प्रॉपर्टी, सो दे कैन शो कैमोफ्लेजिंग प्रॉपर्टी टू हाइड देमसेल्फ फ्रॉम द प्रीडेटर्स आल्सो। ओके पॉइंट्स क्लियर है? टोकन बर्ड है, टोकन बर्ड से फ्रूट्स खाता है, ठीक है, लॉन्ग एंड कलरफुल बीक है इसकी, वो बीक इसमें हेल्प करती है टू कैच द फ्रूट्स फ्रॉम द ब्रांचेस दैट आर एक्चुअली वेरी वेरी थिन, ठीक है, थिन ब्रांचेस जो उसका वेट सपोर्ट नहीं कर सकती हैं, बट ये जो उसकी बीक है उसको हेल्प करती है ताकि वो इजिली उन ब्रांचेस में से फ्रूट को इजिली ले सकता। ओके, एंड देयर कलर, दे कैन चेंज देयर कलर, शो दिस शो देयर कैमोफ्लेजिंग प्रॉपर्टी, राइट। सो दीज ऑल आर द अडैप्टेशंस फॉर द बर्ड टोकन। एंड अगर आप एनसीईआरटी में देखोगे देन ओनली टू अडैप्टेशंस रिगार्डिंग द बीक इज देयर, सिर्फ बीक की अडैप्टेशन है उसमें, ठीक है। नेक्स्ट लिखिए, अडैप्टेशंस इन केस ऑफ, हाँ जी, मंकीज, ट्रीज, अडैप्टेशंस इन केस ऑफ मंकीज।